नमस्ते फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर समीर देशमुख, श्री स्पेशलिटी होम्योपैथिक और एक्यूपंक्चर क्लिनिक में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज हमारे चर्चा का विषय है टिनाइटस यानी कान में आने वाली आवाज़। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को हिट करना ना भूलिए ताकि इसी तरह नए नए वीडियोज़ की अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। दोस्तों, टिनाइटस यह एक सिम्टम है, ना कि कोई बीमारी है। टिनाइटस यानी हमारे कान में अलग अलग प्रकार के साउंड या नॉइस आना। दोस्तों, हमारे कान ये बाहर की आवाज़ को सुनने के लिए है, लेकिन बहुत से बार ऐसा होता है कि हमारे कान में अपने आप ही अंदर से आवाज़ें आने लगती है और ये आवाज़ें अलग अलग तरह की हो सकती है, जैसे बजिंग साउंड, हमिंग साउंड यानी जू बू या सीटी की आवाज़ आना, बूंद गिरने की आवाज़ आना, क्रैकिंग कर आवाज़ आना, ऐसे डिफरेंट टाइप के आवाज़ हमारे कान में आ सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों, यह कोई बीमारी नहीं है, यह अलग अलग बीमारियों से होने वाला एक सिम्टम है। तो इसमें हमें बीमारी के कॉजेज जानना यानी कारण जानना बहुत ज़रूरी होता है दोस्तों, टिनाइटस के जो कॉज है उसमें सबसे पहला जो कॉज है वो है एज। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है तो हमारे शरीर में डिजेनरेशन यानी घिसना चालू हो जाता है और हमारे कान भी कमज़ोर हो जाते हैं। जैसे हमारे कान की नसें कमज़ोर हो जाती है, हमारे कान में जो हड्डियाँ रहती है वो भी कमज़ोर हो जाती है, घिस जाती है और पेशेंट को कान में अपने आप आवाज़ सुनाई देता है दोस्तों। साथ ही साथ बहुत से बार रिकरेंट कोराइजा यानी बार बार पेशेंट को अगर सर्दी होती है और कान में वो सर्दी जमा हो जाती है तो उसी के कारण भी पेशेंट को कान में आवाज़ें आती है दोस्तों। साथ ही साथ माइनर डिसीज़ करके एक बीमारी होती है जिसमें पेशेंट को कान में आवाज़ आती है और साथ ही साथ चक्कर भी आते हैं, तो वो कंडीशन में भी पेशेंट को आवाज़ आ सकती है। साथ ही साथ CSOM यानी क्रोनिक ओटाइटिस मीडिया यानी कान में इन्फेक्शन होना और कान के पर्दे में छेद होना, इस बीमारी के कारण भी पेशेंट को कान में आवाज़ आती है दोस्तों। तो ये CSOM का वीडियो हमने ऑलरेडी बना चुके हैं, तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। कॉजेस और उसके ट्रीटमेंट भी आप उसमें देख सकते हैं, जिसे क्रोनिक ओटाइटिस मीडिया करके वीडियो हमने बनाया है दोस्तों। साथ ही साथ हमारे को अगर कोई इंजरी होते हैं, हमारे सर को, ब्रेन को या हमारे गर्दन को कोई इंजरी होती है, तो इस कारण की वजह से भी पेशेंट को कान में आवाज़ सुनाई देते हैं दोस्तों। साथ ही साथ पेशेंट को अगर पेशेंट के कान में मैल जमा होता है जिसे हम वैक्स कहते हैं, उस कारण भी पेशेंट को कान में आवाज़ सुनाई देते हैं। साथ ही साथ हमारी नर्व अगर किसी कारण इंजोर हो जाती है कान की या कमज़ोर हो जाती है तो उस कारण भी कान में आवाज़ सुनाई देती है। साथ ही साथ पेशेंट अगर किसी एलोपैथिक मेडिसिन पे है तो वो मेडिसिन के साइड इफेक्ट की वजह से भी पेशेंट को कान में आवाज़ आ सकती है। उसके साथ पेशेंट को अगर कोई क्रोनिक बीमारी है जैसे डायबिटीज़ हो गया, थायराइड हो गया, हाइपरटेंशन हो गया, तो ऐसे कंडीशन की वजह से भी पेशेंट को कान में आवाज़ सुनाई देता है दोस्तों। और पेशेंट के कान का अगर बोन कमज़ोर हो गया है या इंजरी की वजह से ख़राब हो गया है या क्रैक आ गई है उसमें, तो उसके कारण भी पेशेंट को कान में आवाज़ आ सकती है दोस्तों। इसका जो डायग्नोसिस है वो पेशेंट खुद हमें बताता है कि मुझे किस तरह का साउंड कान में आ रहा है और कब आ रहा है दोस्तों। बहुत सारे पेशेंट को कभी साउंड आता है और नहीं आता है नहीं आता है, दिन में आता है, रात में आता है। बहुत सारे पेशेंट को कंटिन्यू कान में आवाज़ सुनाई देता है और वो आवाज़ सुनाई देने की तीव्रता कम ज़्यादा प्रमाण में हो सकती है दोस्तों। और इसके लिए हमें ENT स्पेशलिस्ट से, कान के डॉक्टर से मिलके कान की टेस्ट करना जरूरी होता है, क्योंकि उनके पास कान को टेस्ट करने के इंस्ट्रूमेंट होते हैं और वो हमें बताएंगे कि कान में कुछ डिफेक्ट की वजह से कान में आवाज़ आती है या कोई अलग कारण से कान में आवाज़ आती है दोस्तों। अलाइड साइंस में इसके लिए कोई प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं है, लेकिन होम्योपैथी में इसके लिए बहुत सी असरदार दवाई दी गई है। ये दवाई अगर हम लगातार लेते हैं और पेशेंसली लेते हैं तो धीरे धीरे करके ये सिम्टम चला जा सकता है दोस्तों। तो इसके लिए सबसे पहली और इम्पॉर्टेंट जो दवाई है वो है चिनोपोडियम 6x या फिर 30। यह दवाई 4 ग्लोब्यूल्स दिन में 2 या 3 बार लगातार अगर हम लेते हैं तो ये सिम्टम कान में आवाज़ आना धीरे धीरे कम हो सकता है दोस्तों। अगली जो दवाई है वो है काली मूर। अगर पेशेंट के कान में अगर सर्दी जमा होती है और क्रोनिक कोराइजा अगर जमा है उसके कान में, तो ऐसे कंडीशन में काली मूर 30 यह दवाई 4 ग्लोब्यूल्स दिन में 2 बार या 3 बार लगातार लेने से ये कंडीशन ठीक हो सकती है दोस्तों। साथ ही साथ अगर पेशेंट के कान में ऐसे विंड के जैसे अगर आवाज़ आती है तो ऐसे कंडीशन में लीडमपाल 30 पोटेंसी में दिन में 2 या 3 बार लगातार लेने से उसको आराम हो जाता है दोस्तों। साथ ही साथ अगर पेशेंट को
चबाते टाइम क्रैकिंग साउंड कान में आता है तो ऐसे कंडीशन में एल्यूमिना 30 या 200 पोटेंसी में 4 ग्लोबुल्स दिन में 2 या 3 बार लगातार देने से पेशेंट को आराम होता है दोस्तों। साथ ही साथ अगर पेशेंट को बेवजह ही अगर कान में क्रैकिंग साउंड सुनाई देता है तो ऐसे कंडीशन में पेशेंट को ग्राफाइटिस 200 यह दवाई वीकली एक बार 4 ग्लोबुल्स लेने से धीरे धीरे करके ये बीमारी चली जाती है दोस्तों। अगर पेशेंट को किसी कमजोरी के कारण या बुढ़ापे के कारण या पेशेंट के शरीर से फ्लूइड लॉस होने के कारण यानी डायरिया से, पसीने से या खून जाने से या महावारी ज़्यादा बहने से अगर पेशेंट के कान में बजिंग साउंड अगर डिफरेंट टाइप के साउंड आते हैं तो ऐसे कंडीशन में चाइना 30 या 200 पोटेंसी में लगातार देने से पेशेंट की कमजोरी भी खत्म होती है और पेशेंट का कान में साउंड आना भी कम हो जाता है दोस्तों। साथ ही साथ अगर पेशेंट को किसी क्रोनिक बीमारी की वजह से यानी पेशेंट को कभी डायरिया हुआ है, डिप्थीरिया, टाइफाइड, उसके वजह से पेशेंट को सीवियर सिम्टम आए हैं और पेशेंट बहुत दिन बीमार रहा है और वो बीमारी के जाने के बाद अगर पेशेंट को कान में आवाज़ आती है तो ऐसे कंडीशन में कार्बोवेज 30 या 200 लगातार 4 ग्लोबुल दिन में 2 या 3 बार लेने से पेशेंट को आराम हो जाता है दोस्तों। साथ ही साथ अगर पेशेंट को कान में सीटी की तरह आवाज़ आती है तो मैग्नम एसिटिकम करके एक दवाई आती है। ये दवाई 30 या 200 पोटेंसी में 4 ग्लोबुल्स दिन में लगातार लेने से पेशेंट को आराम हो जाता है दोस्तों। दोस्तों अगर पेशेंट को कान में अगर रोरिंग साउंड आता है तो बायोकेमिक में एक दवाई होती है, उसका नाम है कैलक्रिया फ्लोर 6x या 12x। ये दवाई 4 गोलियां दिन में 2 या 3 बार लगातार लेने से पेशेंट को धीरे धीरे करके आराम हो जाता है दोस्तों। पेशेंट को अगर महावारी के टाइम में अगर पेशेंट को कान में डिफरेंट टाइप के आवाज़ आते हैं तो ऐसे कंडीशन में वराट्रम अल्बम 30 ये दवाई भी हम 4 ग्लोबुल दिन में 3 बार 2 बार देने से धीरे धीरे करके पेशेंट को आराम हो जाता है दोस्तों। साथ ही साथ अगर कान में इन्फेक्शन है और पेशेंट को अगर कोई ड्रॉप देने की ज़रूरत है तो होम्योपैथी में मुलेन ऑयल करके एक ड्रॉप आता है, वो भी ड्रॉप हम 2 बूंद करके पेशेंट को जिस कान में तकलीफ है उस कान में हम डाल सकते हैं दोस्तों। इसके जो सिम्टम्स है वो कान में आवाज़ आना ये तो है, लेकिन ये सिम्टम्स की वजह से पेशेंट को स्ट्रेस, डिप्रेशन, एंग्जाइटी, काम में ध्यान न लगना और पेशेंट को लॉस ऑफ स्लीप और साथ ही साथ पेशेंट को आगे चल के बहरेपना भी आ सकता है दोस्तों। तो टिनाइटस ये जो बीमारी है इसकी घर पे चिकित्सा न करें, आप आपके नज़दीकी चिकित्सक को दिखाकर ही इसकी ट्रीटमेंट कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि इसके वजह से आगे चल के आपको बहरेपन भी आ सकता है दोस्तों। तो यह एक सेंसिटिव बीमारी है जिसकी आप घर पे ट्रीटमेंट ना करें दोस्तों। इस कंडीशन के लिए अगर आपको होम्योपैथिक चिकित्सा करनी है तो आप किसी आपके नज़दीकी होम्योपैथिक डॉक्टर से चिकित्सा कीजिए या फिर आप हमसे भी हमारे दिए गए व्हाट्सअप नंबर पर व्हाट्सअप करके आपकी केस डिस्कस करके हम आपको कुरियर से आपको दवाई भेज सकते हैं दोस्तों। मुझे आशा है कि आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरह मुझसे जुड़े रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करना ना भूलिएगा दोस्तों। और अगर आपको हमसे कोई सलाह चाहिए और किसी नए टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए तो हमें ज़रूर व्हाट्सअप कीजिएगा दोस्तों। थैंक यू वेरी मच। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए।